हुआ है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर। आज हम आए हुए हैं एक बहुत ही खूबसूरत लोकेशन पर, जहां पर आप देख सकते हैं मेरे इस तरफ नहर बह रही है और सामने दरख्त हैं, परिंदे हैं। और अगर मेरी आप दूसरी साइड पर देखें तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा जंगल है और हमें कुदरती माहौल यहाँ पर देखने को मिलता है। और यहाँ का जो माहौल है वो बहुत साफ़ सुथरा और बहुत ही खूबसूरत है, जो हमें बहुत पसंद आया है। एक तरफ से नहर बह रही है, एक तरफ से बागात हैं, एक तरफ से जंगल है और कुदरती माहौल है। और यहाँ की हवा भी बहुत साफ़ सुथरी है। और इस तरफ जहाँ तक हमारी नज़र पड़ती है हमें एक खूबसूरत ग्रीनरी और एक खूबसूरत माहौल देखने को नज़र आता है। और इंशाअल्लाह अब हमारा प्रोग्राम है कि हम नेक्स्ट वीडियो जो हमने कैंपिंग करनी है, जो हम मुख्तलिफ़ जगहों पर जाकर करते हैं, डेज़र्ट के अंदर, जंगल के अंदर या पहाड़ों के अंदर, तो नेक्स्ट कैंपिंग जो हमारी होगी वो इसी जगह पर होगी।